हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग। फिर से अपने ब्लॉग में आप लोग को स्वागत है। जय श्री राम, जय गौ माता, हर हर महादेव। आज का शुरुआत हम क्या करते हैं पता है? देखो, मिक्सर की शुरुआत करते हैं। कल इधर का बैरिंग टूटा पड़ा था, देखो इधर लगवा वगैरह का सब चीज़ करवा दिए गाइस, सब चीज़ हो गया, फिटिंग करवा दिए पूरा। आज चेक कर रहे हैं फ्लाइस वगैरह गिर रही है कि नहीं गिर रही है। मिक्सर का हाल देखो, अंदर का दिख नहीं रहा है। ये देखो हमारे मुकीम बाबू जगह पड़े हैं। सूरज भाई आ गया, इधर टीएम खड़ी है। हमारे प्लांट का नज़ारा देखो आप, दिखा रहा है गोले गोले, ये डिस्चार्ज कर रहा है। और इधर हम खड़े हैं, हम सभी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में लगे हुए हैं, क्योंकि सोल्व ही नहीं हो पा रही है। अब क्या बताएं आपको। बोल, कुछ बोल बे। सूरज बहुत टेंशन में होते यहाँ होते हुए, इसके आगे तो कुछ नहीं देख रहे हो, सब उड़ा रहा है। विधायक जी बात करते हुए एसपी साहब से। बोलिए भाई। मोबाइल से बात हो रहा है भाई, बोल कर देख रहे हो बहुत ज़्यादा धुआं उड़ रही है इधर। हम इधर निकलते हैं गाइस, हट जाओ हट जाओ। हो रही है। ये है, देख रहे हैं विधायक जी बैठे हुए हैं, सांसद जी बैठे हुए हैं, डीएम साहब, और क्या बताएं, सब बैठे हुए हैं। बैठ के मीटिंग भी हो रहा है यहाँ गाइस। वो हम इधर प्लांट के ऊपर खड़े हैं, और ये हमारे ऑपरेटर साहब, और हम इधर हैं। कुछ नहीं, ऐसे ही काम चलते हुए। ये मुक्कू ठेकेदार के लेते हुए, मुक्कू ठेकेदार है भाई, मुक्कू ठेकेदार। और हम इधर अपना काम करते हुए। ये देखिए मीटिंग का बहानेबाजी, बहुत ही बड़ा बड़ा लंबा लंबा बात करते हुए यहाँ, लेकिन कुछ काम का नहीं, सिर्फ अपने फायदे के लिए। क्या किया जाए, ये चलते हैं हम काम करवा रहे हैं भाई गाइस। काम करवाना बहुत जरूरी है। माल गिर रहा है उसमें से। देखो एक वहाँ क्यूब खोल रहा है, देखो ये सब काम हमारे प्लांट में। आप लोग को बहुत कंस्ट्रक्शन लाइन की जानकारी चाहिए तो हमसे संपर्क करें, और हम बताएंगे क्या क्या सही होता है क्या नहीं। कंस्ट्रक्शन लाइन के बारे में तुम बताओ। बहुत अच्छी बात है, क्या बताए पूछो। मिक्सर में क्या दिक्कत है? बटरफ्लाई की दिक्कत है फिलहाल तो। बटरफ्लाई के, ये बटरफ्लाई हो गई सीमेंट वाली। अच्छा ये सीमेंट वाली हो गई। तो सेटिंग कर रहे हैं, सेटिंग में थोड़ी दिक्कत है। अच्छा सेटिंग में थोड़ा दिक्कत है। बटरफ्लाई मतलब सीमेंट वगैरह गिर नहीं रहा है भाई, ये चलते देख सेटिंग किया जा रहा है। ये पानी का बर्बादी करते हुए हमारे हेल्पर ने, और ये अमन सर की तकलीफ जानिए, टोपा वाले भैया, इनका नाम धर दो, टोपा वाले भैया। क्या किया जाए, कुछ नहीं, अपने काम के मतलब रखते हैं, सब अपने अपने काम में बिजी है भाई। हम भी अपने, हमारा यही काम है, हम जो कर रहे हैं वही काम है हमारा। जितना विधायक जी सबका चल रहा था, मीटिंग चल रहा था, मीटिंग सब उड़ गया वहाँ सब। अब बताओ मीटिंग खत्म, देख रहे हो धुआं धुआं कर दिया, पूरा प्लांट धुआं धुआं हो गया। देखो देख रहा है। देख अपन और इधर हम बंद है बिल्कुल। बिल्कुल एग्जैक्ट। हाँ खड़े होते हैं। 0-0। हाँ 0-0 बंद हो गया। बटरफ्लाई ख़राब था इसका, मिक्सर सही हो गया। ये देख रहे हो क्या, कौन बैठा हुआ है। ये गाड़ी भी चालू हो गया लोड होना, और हम इधर हैं, क्या करें, कुछ काम मिलता है। हमारे इमरान गुरुजी आ रहे हैं, देखो। और हम इधर हैं, इधर देखो ये झट क्या बोले हम, ये देखो इसका कोई काम ही नहीं है गाइस, इसका कोई काम ही नहीं है। जैन साहब आ गए। हम इधर हैं,
काम धंधा है ही नहीं, क्या किया जाए। वैसे ये नहा धोवा के तैयार होके बस ऑफिस में है। अभी पानी गर्म कर रहे हैं, थोड़ा भूख लग रही है यार भाई, कुछ खिला ला यार, कसम से भूख लग रही है। भूख लग रही है तो क्या, और पानी गर्म हो रहा है गाइस। ये पानी पियेंगे। अगर ये हमारा ब्लॉग आप लोग को अच्छा लग रहा है तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। जय श्री राम, जय गुरु माता।